कराची में बदलते मौसम के साथ बच्चों में खांसी और हलक का वर्म तेजी से फैलने लगा। सदर पाकिस्तान पीडियाट्रिक्स एसोसिएशन डॉक्टर वसीम जमालवी ने बताया कि बच्चे वायरल इन्फेक्शन के साथ अस्पताल आ रहे हैं। बच्चों में खांसी और हलक का वर्म तेजी से फैल रहा है, इसलिए बदलते मौसम में खाने पीने में एहतियात लाजमी है। डॉक्टर वसीम जमालवी के मुताबिक गैर मयारी ग़िज़ा और मशरूबात का इस्तेमाल बीमारी का बाइस है। उन्होंने मजीद बताया कि गर्द और मट्टी से भी नज़ला, खांसी, जुकाम के अमराज बढ़ रहे हैं। डॉक्टर्स की हिदायत के बगैर एंटीबायोटिक का इस्तेमाल ना करें।